أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى محمد ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وعلى سلسلہ آپ کی خدمت میں سورہ مبارکہ عنکبوت کی ابتدائی آیتوں پہ گفتگو ہو رہی ہے. یہ عرض کیا گیا کہ سورہ مبارکہ عنکبوت اس نظام الہی پر روشنی ڈال رہا ہے کہ جو نظام آزمائش ہے، نظام امتحان ہے، نظام اختبار ہے. یہ گفتگو اس وقت اور ہمیشہ ہماری زندگیوں سے مربوط ہے، آج کی زندگی سے بھی مربوط ہے، اور ہمیشہ ہمیشہ انسان جب تک اس دار دنیا میں ہے، اس ظرف زمان میں ہے، اس ظرف مکان میں ہے، اس ظرف دہر میں ہے، اس وقت تک انسان کی زندگی آزمائش اور امتحان سے دوچار رہے گی. بحیثیت انسان بھی آزمائشیں ہیں، بحیثیت مسلمان بھی آزمائشیں ہیں، بحیثیت مؤمن بھی آزمائشیں. پھر آزمائش کے انواع و اقسام ہیں، اخلاقی مسائل میں آزمائشیں، مادی مسائل میں آزمائشیں، نفسیاتی مسائل میں آزمائشیں. ایمانی مسائل اور روحانی مسائل اور عرفانی مسائل میں آزمائشیں. ہر آزمائش کا اپنا ایک معیار ہے، اور ہر آزمائش میں کامیابی کی اپنی پاداش ہے اور ناکامی کی اپنی پاداش ہے. اسی سورہ مبارکہ کی تفصیل سے دائرے وقت میں گنجائش نہیں ہوتی ہے. اگر تفصیل سے ایک ایک آیت کے ذمے گفتگو ہو، جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ گفتگو اسی انداز سے جاری رہے تو شاید ایک سال لگے صرف سورہ مبارکہ عنکبوت کے ظاہری مطالب کے استيعاب میں. نہ صرف یہ کہ امتحان کا خوف دلایا گیا ہے، بلکہ امتحان میں کامیابی کی راہیں بھی بتائی گئی ہیں، اور نہ صرف یہ کہ امتحان کی سنگینی کی طرف توجہ دلائی گئی ہے، بلکہ انسان کی قوت نفس کو ابھارا بھی گیا ہے. ہر اعتبار سے یہ ایک سورہ، میں اسی لیے عرض کیا کرتا ہوں کہ قرآن مجید
بحیثیت مجموعی ایک کتاب ہے، لیکن اس کا ہر سورہ اپنی جگہ ایک کتاب ہے. خود یہ سورہ مبارک عنکبوت ایک مستقل کتاب ہے. اگر یہ سورہ مبارک عنکبوت انسان سمجھ لے از اول تا آخر، تو دنیا اور برزخ اور میدان حشر، روز حشر تک کے تمام امتحانات کی کلید اس کے ہاتھ میں ہوگی. میں تقریب ذہن کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ جیسے شاید ان ترقی یافتہ ملکوں میں ایسا نہ ہوتا ہو، لیکن ہمارے پسماندہ ملکوں میں اور ترقی پذیر ملکوں میں یہ ہوتا ہے کہ امتحانوں کی کنجیاں چھپا کرتی ہیں بچوں کے لیے. ہائی اسکول اور انٹرمیڈیٹ تک تو خوب چھپتی ہیں، سائنس کی اور میتھ کی اور ہر سبجیکٹ کی، یہاں تک کہ آرٹس میں بھی، لینگویجز میں، ہیومینٹیز میں، ہر سبجیکٹ کی کنجیاں چھپتی ہیں کہ یہ سوال و جواب آپ تیار کر لیجئے، انشاءاللہ امتحان میں پاس ہو جائیں گے. میں کہتا ہوں کہ دنیا اور برزخ اور آخرت تک کے تمام امتحانات کی کنجیاں اس ایک سورے میں موجود ہیں، بشرطے کہ انسان توجہ کے ساتھ اس سورے کو تلاوت کرے. جب قرآن مجید کہتا ہے تلاوت کرو، تو تلاوت کے معنی صرف یہ ہرگز نہیں ہے کہ اس کے الفاظ دہرا کے آگے بڑھ جاؤ. تلاوت کے معنی الفاظ کا دہرانا نہیں ہے، وہ قرأت ہے، لفظ قرأت ہے، القراءہ، جس کے معنی ہے زبان سے دہرانا، زبان سے ادا کرنا. اسی لیے نماز جب ہم پڑھتے ہیں تو نماز میں اصطلاح فقہی کیا ہے، تلاوت شرط ہے یا قراءت؟ قراءت. ہمیں پڑھنا ہے، زبان سے ادا کرنا ہے. تلاوت کے معنی صرف زبان سے آیات الہی کا پڑھنا نہیں ہے، تلاوت کے معنی ہے اپنے پورے وجود کے ساتھ آیات الہی کی پیروی کرنا. آیات بھی وہاں پر آیات کے معنی ہوں گے، آیات یعنی نشانیاں. آپ آیت کے معنی سمجھتے ہیں ایک جملہ، آیت کے معنی، خود لفظ آیت کے معنی کتنے ہیں؟ آیت یعنی معجزہ، آیت یعنی نشانی. یہ اللہ کی آیت ہے، یعنی اللہ کی نشانی ہے. ائمہ ہدا علیہم الصلاۃ والسلام، اولیاء اللہ، انبیاء، یہ سب آیات الہیات، خود آیات الہی تھے، اللہ کی نشانیاں تھے. تو آیت یعنی نشانی، کسی نشانی کے پیچھے اپنے پورے وجود کے ساتھ چلنا، یعنی سیر زندگی، سفر حیات ان نشانیوں کے پیچھے پیچھے، اس کا نام ہے تلاوت. آپ کو میں قرآنی سند دے دوں کہ تلاوت کے معنی یہی ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. سورہ مبارکہ شمس کم سے کم سال میں ایک یا دو بار تو ضرور پڑھتے ہوں گے آپ، اگرچہ مستحب ہے برابر پڑھنا چاہیے، نماز صبح میں اور نماز عشاء میں اور مختلف دنوں میں اس کا استحباب ہے. اور خاص طور سے اگر کسی کو آرزو ہو زیارت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، تو جو چند سورے دستور میں بتائے گئے ہیں اس میں ایک یہ بھی سورہ ہے جس کی تلاوت کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے انسان مشرف ہو سکتا ہے. سورہ شمس، سورہ شمس کی ابتدائی آیتیں کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها تلا یتلو. تلا کے کیا معنی ہیں؟ سورج کی قسم اور اس کی روشنی کی قسم. والشمس، سورج کی قسم، وضحاها اور اس کی روشنی کی قسم، سورج کی روشنی کی قسم. والقمر، اور چاند کی قسم. اذا تلاها، جب چاند سورج کے پیچھے پیچھے نمودار ہو، جب سورج ڈوبتا ہے اور چاند نکلتا ہے، تو پھر کہا گیا اذا تلاها، جب اس کے پیچھے پیچھے چلے. اس کے معنی ہے تلا یتلو کے معنی ہے کسی کے پیچھے پیچھے چلنا. قرآن کی تلاوت کے معنی یہ ہے کہ قرآن کے پیچھے پیچھے چلنا، نہ صرف یہ کہ زبان سے دہرا لینا، نہ صرف یہ کہ زبان سے دہرا لینا. غور ہے، غور فرمانے. اب اگر یہ جتنی دو طرح کی روایتیں ہیں،
قرآن مجید کے سلسلے میں سورہائے قرآن سے متعلق، آیات قرآن سے متعلق، بعض روایتوں میں یہ کہ اس کی قراءت کیجیے، اور بعض روایتوں میں یہ کہ جو شخص اس سورے کی تلاوت کرے اس کا یہ ثواب ہے. درست ہے؟ اب لوگ پڑھ کے ایک بار آ جاتے ہیں کہتے ہیں ہمیں تو فائدہ نظر نہیں آیا، تلاوت کا حق ادا ہوا. اسی قرآن مجید میں بعض ہستیوں کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی مدح میں، ان کے وصف میں، ان کی منقبت میں بیان فرمایا ہے کہ ہم نے جنہیں کتاب عطا کی ہے یَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ، وہ اس کی اس طرح تلاوت کرتے ہیں کہ تلاوت کا حق ادا کر دیتے ہیں. تلاوت کا حق ادا کر دیتے ہیں یعنی اس طرح عمل کرتے ہیں کہ اس سے بڑھ کر کوئی اور عمل کر نہیں سکتا. اور یہ شان یقیناً انبیاء کی ہے، اولیاء کی ہے، محمد و آل محمد علیہ السلام. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ سب بہت ظریف و باریک نکات ہیں، یہ نہ سمجھنے سے انسان کبھی کبھی اس کے نظام ایمانی میں خلل واقع ہو جاتا ہے. کہیں روایت پڑھ لی کہ یہ تلاوت کریں گے یہ کام ہو جائے گا، اور اس کے بعد کام نہیں ہوا تو سوچتے ہیں نعوذ باللہ یہ وعدہ ہم سے غلط کیا گیا تھا. کوئی وعدہ جو اللہ فرمائے، جو رسول فرمائے، جو اولیاء فرمائے، وہ وعدہ ہرگز غلط نہیں ہوتا. وعدہ حق، وعدہ حق ہے، وعدہ حق، وعدہ حق ہے. ممکن نہیں ہے کہ وہ اپنے وعدے سے تخلف فرمائے، ممکن نہیں ہے کہ اپنا وعدہ پورا نہ کرے. لیکن ہم اس عبارت کو تو سمجھیں، اس مضمون کو تو سمجھیں، یہ تو سمجھیں ہم سے کہا کیا گیا ہے، کیا کہا گیا. بہرحال یہ سورہ، یہ شبائے قدر کے متعلق ہے کہ شبائے قدر میں جو شخص تلاوت کرے، اب شبائے قدر میں جو شخص تلاوت کرے سورہ مبارک عنکبوت کی، شبائے قدر میں جو شخص تلاوت کرے سورہ مبارک روم کی، شبائے قدر میں جو شخص تلاوت کرے سورہ مبارک لقمان کی، اس کے ثواب خصوصی بیان کیے گئے ہیں. سورہ دخان کی، اس کے ثواب خصوصی ادا بیان کیے گئے. یہ اب سوال کوئی کر سکتا ہے کہ کیسے ممکن ہے کہ ایک شب میں ہم تلاوت کر لیں اس معنی کی روشنی میں جو آپ بتا رہے ہیں؟ ممکن ہے، یہ بھی ممکن ہے. کسی بھی سفر کا آغاز کب ہوتا ہے؟ ارادے سے. ارادے، آپ کے دل کا ارادہ آپ کے سفر کا پہلا نقطہ ہے. کم سے کم شب قدر میں قرآن مجید ہاتھ میں لے کر سورہ عنکبوت کی تلاوت زبان سے کر کے، یعنی قراءت کر کے، اور یہ عہد کریں کہ پروردگار ہمیں یہ توفیق عطا فرما کہ اس کتاب میں جو محرمات ہیں میں اس سے بچ سکوں، جو واجبات ہیں اس پہ عمل کر سکوں. اس کے سامنے اپنے عزم کا اظہار تو کریں، ارادے کا اظہار تو کریں، نیت کا اظہار تو کریں، اور اسی سے مدد طلب کریں، پھر دیکھیے ذمہ داری اس کی ہو جائے گی. توجہ ہے نا، ایک مومنین کی شان عجب ہوتی ہے. کبھی جو مومن عارف ہے وہ اپنی ذات اور اپنے ارادے اور اپنے اختیار اور اپنے اقتدار، اپنی قوت، اپنی صلاحیت، اپنی توانائی پر کبھی بھروسہ نہیں کرتا. کبھی نہیں کہتا میں یہ کروں گا. اور یہ سکھایا گیا ہے، یہ تعلیم دی گئی ہے، کبھی اپنے بھروسے پر کسی کام کا عزم نہ کرو. جو بھی سرمایہ ہے تمہارا وہ توکل علی اللہ ہونا چاہیے. پروردگار ہم چاہتے ہیں کہ تیری اطاعت کریں، تو ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم تیری اطاعت کریں. پروردگار ہم چاہتے ہیں کہ محرمات انجام نہ دیں، پروردگار تو ہمیں اپنی نافرمانیوں سے روک لے. پروردگار ہم مکمل طور پر تیرے اختیار میں ہیں، ہم چاہتے ہیں تیری فرما برداری کریں، تو ہمیں قوت عطا فرما، توفیق عطا فرما. یہ انداز، اور وہ بھی صرف زبان سے سنی ہوئی دعا کا دہرا دینا نہیں، واقعاً دل میں وہ عہد ہو، وہ عزم ہو، عزم راسخ، وہ مضبوط ارادہ، وہ قوی ارادہ. یہ ارادہ ہی ہوتا ہے جو عمل میں بدلتا ہے. عمل کہاں سے وجود میں آتا ہے؟ عمل وجود میں کہاں سے آتا ہے؟ ارادہ. اسی لیے کہا جاتا ہے ارادے کی بنیاد یقیناً خیال پہ ہوتی ہے.
ख्याल का दामन भी पाक होना चाहिए, ख्यालात का दामन भी पाक होना चाहिए। इसीलिए कहा जाता है बच्चों को, हमारे यहाँ बुजुर्ग कहा करते थे, इस तरह की किताबें पढ़ा करो, उस तरह की किताबें ना पढ़ा करो, इस तरह की कहानियाँ पढ़ा करो, उस तरह की कहानियाँ ना पढ़ा करो, इस तरह के किस्से पढ़ा करो, उस तरह के किस्से ना पढ़ा करो, यहाँ जाया करो, वहाँ ना जाया करो, ऐसे लोगों से मिला करो, ऐसे लोगों से ना मिला करो। क्यों? ताकि तुम्हारा दामन नज़र और दामन ख्याल भी पाक रहे। जब दामन नज़र पाक होगा, दामन ख्याल पाक होगा, तो जो इरादा वजूद में आएगा वो पाक इरादा होगा। ये इरादा जब अमल में बदलेगा तो अमल सालेह वजूद में आएगा। ये सब अमल सालेह को वजूद में लाने के मुकद्दमात हैं। बहरहाल इंसान ऐसे माहौल में जिंदगी बसर कर रहा है कि उसकी हर सांस एक आजमाइश है, हर सांस एक आजमाइश है। ये पूरी दुनिया आलूदा है, फ़ज़ा आलूदा है, हवा आलूदा है, मुख्तलिफ़ किस्म की आलूदगियाँ हैं। इसमें अपने को संभालने के लिए, अपने वजूद को संभालने के लिए, अपने जौहर नफ्स और गौहर ईमान को संभालने के लिए, बचाने के लिए इंसान को मदद की ज़रूरत है, इस्तेआनत की ज़रूरत है। वो कलीद भी मैंने अर्ज़ किया, वो कुंजी भी सूरह मुबारक अनकबूत में बता दी गई है। अभी मैं इशारा करूंगा इस मतलब की तरफ, और ये कोई नई चीज़ नहीं है। एक तफसीरी नुक्ता है जो यहाँ पर अर्ज़ कर दूँ और फिर आगे बढ़ूँ। क़ुरान मजीद में बहुत से सूरे हैं जो अलिफ लाम मीम से शुरू हुए हैं। सूरह मुबारक है बकरा, पहला ही सूरह है हम्द के बाद, सूरह आले इमरान, ये सूरह मुबारक है अनकबूत, इसके बाद सूरह मुबारक है रूम, सूरह मुबारक है लुकमान। ये कई सूरे हैं जो अलिफ लाम मीम से शुरू हैं। आप देखेंगे कि जितने सूरे हैं जो अलिफ लाम मीम से शुरू हुए हैं, उन सूरों के मजामीन एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। यानी एक एतबार से इससे मिलती जुलती आयतें हैं जो सूरह बकरा में मौजूद हैं। सूरह बकरा 200 से ज़ायद, तकरीबन 300 आयात पर मुश्तमिल सूरह है। ये सूरह 70 आयात पर मुश्तमिल है। ये समझिए कि सूरह मुबारक है बकरा की एक अंदाज से तलखीस है जो सूरह मुबारक है अनकबूत में है, लेकिन सिर्फ तलखीस ही नहीं है, यानी सिर्फ तकरार मज़मून नहीं है, यानी मज़मून दोहरा नहीं दिया गया है। अब ये मज़मून दोहरा देने के ऊपर मैं एक मिसाल अर्ज़ कर दूँ, और अक्सर मैं अदबी और शायरी मिसालें आपके सामने ले आता हूँ। देखिए, एक शायर कोई बात कहे, और वो वाकई ओरिजिनल पोएट हो, शायर हो, मुतशायर ना हो। मुतशायर किसे कहते हैं? मुतशायर उसे कहते हैं कि जिसने काफ़िए चुन लिए और काफ़िए गुनगुना गुनगुना के उन्हें बांध रहा है, काफ़िए रदीफ़ की बंदिश कर रहा है, वो शायर नहीं होता, वो मुतशायर होता है। मौजू तबाह होना तो बहुत मामूली बात है, मौजू तबाह होना एक अलग मसला है। ओरिजिनल पोएट वो होता है जो काफ़िए के पीछे नहीं भागता, काफ़िए उसके पीछे भागते हैं। एक वो है जो काफ़िया सोच सोच के शेर कहता है, एक वो है जो सोच लेता है तो काफ़िए हाथ जोड़ के उसके सामने आ जाते हैं। बड़े शुआरा के लिए कहा जाता है ना कि भाई मीर अनीस अलैहिर्रहमा की ये शान थी कि अल्फाज उनके सामने, डिक्शनरियाँ उनके सामने दस बस्ता मौजूद होती थी, यानी इतनी कुदरत थी ज़बान पर। ठीक है ना? अच्छा, ऐसा कोई शायर जो ओरिजिनल पोएट हो, जिसके अंदर वाकयन क्रिएटिविटी हो, ओरिजिनल थॉट्स हो, वाकयन आर्टिस्ट हो, वाकयन फितरत शनास हो, ऐसा कोई शायर एक मज़मून कहता है, उसी के बराबर का कोई दूसरा शायर उस मज़मून को सुनता है, तो वो जूं के तू नहीं दोहराता, वो उस मज़मून को तरक्की देकर उससे आगे बढ़कर और बात कहता है। यानी असास वही है मगर बात उससे बढ़कर कहता है, या उससे ज़रा मुख्तलिफ ज़रूर होती है, कुछ ना कुछ जाविया बदल ज़रूर जाता है। यही बात है, यही सबब है कि दुनिया भर के सैकड़ों शुआरा को पढ़ लीजिए आप, हर शायर के यहाँ वही मज़मून आएगा मगर एक ताजगी महसूस होगी। गालिब ने भी वही बात कही, मीर ने भी वही बात कही,
दूसरे शुआरा ने भी वही बात कही, इकबाल ने वही बात कही, अनीस ने वही बात कही, बात थोड़ी सी तब्दील हो जाती है। वो जो तब्दीली है वो लज्जत में और इजाफा करती है। क़ुरान मजीद की आयतों की तिलावत करें आप, तो आप पाएंगे कि एक ही मज़मून अगर मुख्तलिफ आयतों में है तो हर आयत जुदा गाना जाविये से दिल पर असर करती है। हर आयत दिल पर जुदा गाना असर डालती है। ये असर क्यों होता है? इसलिए कि ताजगी है मज़मून में, मानी में ताजगी है। ये उसी मतलब की ताज़ा तकरीर है जो मैं पहले गुजारिश कर चुका हूँ कि क़ुरान मजीद में तकरार नहीं है। तकरार नहीं है किस हद तक? ना अल्फाज को तकरार में तकरार है, ना मज़मून में तकरार है। इसलिए कि अगर इंसान अरबी से ज़रा भी वाकिफ हो तो हर आयत एक जुदा गाना लज्जत रखती है। हर आयत कितनी बार कुरान मजीद में तकवा पर जोर दिया गया है, खुदा की कसम हर नई आयत नए जाविये से नफ्स पे असर डालती है। कितनी बार कुरान मजीद में कहा गया है कि ईमान लाओ, मगर हर आयत एक नए जाविये से नफ्स पर असर डालती है। और फरमाया आपने, बशर्ते कि उस तरह इंसान कुरान मजीद से फिक्री तआमुल करे। अब मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि कुरान मजीद में सूरह मुबारक बकरा में एक बात कही जा चुकी थी, एक आम बात कही गई, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात वइन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशईन अल्लज़ीन यज़ुन्नून अन्नहुम मुलाकु रब्बिहिम वअन्नहुम इलैहि राजिऊन। बड़ी जामे आयत है। ऐसी आयतों के मुतालिक मैं अर्ज़ किया करता हूँ कि ये वाकई उन आयतों में से है कि तन्हा एक आयत पूरा कुरान है। ये तन्हा एक आयत पूरा कुरान है, कोई मुबालिगा नहीं है इसमें, बस दिक्कत नज़र की ज़रूरत है। इरशाद इलाही वस्तईनु तमाम इंसानों से ख़िताब इलाही है। वस्तईनु, तुम मदद हासिल करो। अजब मकाम से गुफ्तगू, खुदा की कसम। ये वस्तईनु का ख़िताब बता देता है कि इंसान में ज़ाफ़ है, इंसान में ज़ौफ़ है, इंसान में कमज़ोरी है, इंसान नातवां है और इंसान को मदद की ज़रूरत है, उसे मदद की तलाश है। वस्तईनु, तुम मदद हासिल करो, मगर किससे? बिस्सब्र वस्सलात, सब्र से और सलात से। मैं बस एक जुमला अर्ज़ करूँगा, सब्र व सलात पे गुफ्तगू बाद में करूँगा। ज़रा डिक्शनरी उठा के देखिए, कुरान की डिक्शनरी उठा के देखिए, तफसीरें उठा के देखिए, क्या सब्र अल्लाह के नामों में से कोई नाम है? क्या सलात अल्लाह के नामों में से कोई नाम है? अगर सब्र और सलात अल्लाह के नामों में से कोई नाम नहीं है तो ये अल्लाह कैसा है जो कह रहा है कि मेरे गैर से मदद हासिल करो? तौहीद का मज़मून समझने की ज़रूरत है। तौहीद तो वो हकीकत है कि उसके दामन कुद्स तक गुबार शिर्क भी पहुँच नहीं सकता, पहुँच नहीं सकता। तौहीद वो हकीकत है, गुबार शिर्क पहुँच नहीं सकता उसके दामन कुद्स तक। और ये मुसलमान है कि अगर कह दीजिए या रसूल अल्लाह, कहता है शिर्क हो गया। या अली हम कहते हैं, कहते हैं शिर्क हो गया। या हुसैन कहते हैं, कहते हैं शिर्क हो गया। हैं, उस पर हमेश मुशरिक और काफिर होने का इल्ज़ाम रख देते हैं, इत्तेहाम, बल्कि फतवाए कत्ल। जो इन्हें शियान अली को जो कत्ल करे उसके लिए बहिश्त के वादे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ज़रा इस आयत को समझ लें, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, तुम मदद हासिल करो सब्र से और सलात से। बहरहाल ये तय है कि न सब्र अल्लाह का नाम है,
نہ صلات اللہ کرنا. اور بات استعانت کی ہے, سورہ بقرہ کی آیت ہے, سورہ حمد میں بندے نے کہا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں. سورہ بقرہ میں جواب دیا جا رہا ہے صبر سے مدد حاصل کرو, صلات سے مدد. ظاہر آیت, ظاہر آیت. معیار کیا ہوگا؟ اب یاد رکھیے اسی سے مدد چاہنے کے معنی کیا ہیں؟ اسی سے مدد چاہنے کے معنی ہے کہ پھر وہ مدد کے لیے جسے پیش کر دے اسے قبول کر لے. توجہ, تمہیں مدد کی ضرورت ہے, تم اس سے مدد حاصل کرو, اس سے مدد طلب کرو, اس سے استعانت کرو, اس کے علاوہ کسی سے مدد حاصل نہ کرو. صرف انہی وسائل پر, انہی وسائط پر, انہی ذرائع پر, انہی سہاروں پر تکیہ کرو جو وہ فراہم کرے. ایسا کیا تو توحید کا تقاضا پورا ہوگا, اور اگر اپنے طور پر سہارے تلاش کیے تو مشرک ہو جاؤ گے. سوال, ایک سوال یہاں پہ کر کے تیزی سے آگے بڑھ جاؤں. جب پیغمبر اکرم اس دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے تو اسلام اللہ نے بھیجا تھا, محمد کو اللہ نے بھیجا تھا, اسلامی حکومت اللہ نے قائم کی تھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سرپرستی میں. یہ کون لوگ تھے؟ کیا توحید سے آشنا تھے جو خود جا کر مملکت اسلامی کی فکر میں مبتلا ہو گئے کہ اگر ہم نہ سنبھالتے تو اسلام خطرے میں پڑ جاتا, اگر ہم نے حکومت کی باگ ڈور نہ سنبھال لی ہوتی تو معاشرہ اسلامی بکھر جاتا. آپ کون ہوتے ہیں مملکت اسلامی کی باگ ڈور سنبھالنے والے؟ آپ تلاش کریں کہ اس نے کس کے ہاتھ میں باگ ڈور دی ہے. تلاش کرنا فرض ہے, تلاش کریں, پوچھیں, دیکھیں, ڈھونڈیں, جستجو کریں. پروردگار اب یہ مملکت کس کے ہاتھ میں رہے گی؟ پروردگار اس دین کا ذمہ دار کون ہوگا؟ پروردگار اس امت کا ذمہ دار کون ہوگا؟ تلاش کریں. اور جسے اللہ معین کر دے یا رسول اللہ معین کر دیں اس کو قبول کر لینا توحید ہے, اسے قبول نہ کرنا کفر ہے. اسے قبول نہ کرنا کفر ہے, اسے قبول نہ کرنا شرک ہے. اور آج تک ملت اسلامیہ اس شرک میں مبتلا ہے. شرک ہے. شرک کسے کہتے ہیں؟ دیکھیے عرفا نے بہت تفصیل سے بحث کی ہے, چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی, عصیان, گناہ, چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی اس کی برگشت شرک کی طرف ہوتی. ہوشیار رہیے گا, اپنے نفسوں کا محاسبہ کیجئے. چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی اگر جان بوجھ کر کیا گیا تو اس کی برگشت شرک کی طرف ہے. بڑے سے بڑا گناہ بھی سہون ہو گیا, اضطرارن ہو گیا, انجانے میں ہو گیا, آپ کے اوپر کوئی عذاب نہیں. قاتل سب سے بڑا گناہ ہے, اگر قتل عمد ہے, جان بوجھ کے قتل کیا تو سزا کیا ہے؟ قاتل کے بدلے قاتل, جان کے بدلے جان. اگر قتل خطا ہے شریعت کیا کہتی ہے؟ اب ہے قصاص؟ نہیں, ممکن نہیں ہے. ثابت ہو جائے کہ قتل خطا ہے, یعنی ہمارا قتل کرنے کا ارادہ نہیں تھا مگر ہمارے ہاتھوں سے کوئی قتل ہو گیا, قتل خطا ہے, سہون. ایک مثال کافی ہے نا, اگر مثال دیتا چلوں تو پھر دامن وقت میں گنجائش باقی نہیں رہے گی. بڑے سے بڑا گناہ اگر سہون ہو جائے معاف, قابل عفو. عمدن ہو قابل معاف نہیں ہے. چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی عمدن ہو تو اس کی برکت شرک کی طرف ہوتی ہے. کیسے؟ وضاحت کر دوں اس قضیے کی. عمدن کے معنی کیا ہیں؟
आमदन यानी जानबूझकर, जानबूझकर यानी उस वक्त मसला याद है। मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के कलिमात से इस्तेफादा कीजिए। मासूम फरमाते हैं कि इंसान मोमिन उस वक्त तक किसी गुनाह में मुब्तला नहीं होता जब तक के वो सहव में की हालत में ना हो, निस्यान की हालत में ना हो, यानी भूल जाता है पहले हुक्म इलाही तब गुनाह सरजद होता है। और मोमिन की शान के ख़िलाफ़ है ये कि उसे याद हो हुक्म इलाही उसके बावजूद नाफरमानी करें, शान के ख़िलाफ़ है। इसलिए गुनाह की तफसीर ये जो बाज़ हज़रात गुनाहान सगीरा और गुनाहान कबीरा की तफसीर करते हैं, बाज़ हज़रात इसे कबूल नहीं करते हैं, ये निस्बी है। अल्लाह सुबहानहु व तआला की ज़ात से निस्बत रखने के साथ साथ ताबीर ये होती है कि हर वो गुनाह जो बवाहिर कितना ही छोटा हो लेकिन जान बूझ के किया गया है तो गुनाह कबीरा है, और उसकी बरगाह शिर्क की तरफ है। शिर्क यानी क्या, क्या चीज़ शरीक कर रहे हैं आप अल्लाह की ज़ात में? अपना नफ्स। हाँ परवरदिगार मुझे मालूम है, यानी सदाए हाल क्या होती है? सदाए हाल ये होती है कि मुझे मालूम है कि ये हराम है मगर क्या करूँ, अब मुझे ये करना ही है। यानी क्या, किसको कहाँ शरीक किया जाके आप, क्या चीज़ शरीक हुई? नफ्स। आपका नफ्स शरीक हो गया, हर छोटे से छोटा गुनाह उसकी बर्गाश्त शिर्क की तरफ होती है। यानी हमें मालूम है कि तेरी पसंद ये है मगर मेरी पसंद ये है, हमें मालूम है कि तू ये चाहता है मगर मैं ये चाहता हूँ, हमें मालूम है तेरी मर्जी ये है तेरी मशीयत ये है मगर मैं ये चाहता हूँ, ये क्या है? शिर्क है। छोटे छोटे मसाइल में भी अपना मुहासिबा कीजिए और बड़े बड़े मसाइल में भी अपना मुहासिबा कीजिए। बहुत से हजरात जो बाब विलायत व खिलाफत व इमारत में बहस करते हैं, वो तमाम आयात जो अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फजीलत में वारिद हुई हैं, और वो तमाम हदीसें जो पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई हैं, उन तमाम आयतों और हदीसों को कबूल करते हैं, कहते हैं हाँ ये दुरुस्त है सही है हम मानते हैं अली सबसे अफजल थे, मगर अब तो उम्मत ने फलां पर इजमा कर लिया तो ये मजबूरी है। यानी मालूम है कि अल्लाह की पसंद अली है मगर हमारी पसंद कोई और है। अगर इसका नाम शिर्क नहीं है तो किसका नाम शिर्क होगा? इसका नाम अगर शिर्क नहीं है तो शिर्क किस चीज का नाम है? एक बुजुर्ग हुआ करते थे, निगार निकाला करते थे पर्चा, नियाज फतेह पूरी साहब, उन्होंने इस पर्चे निगार का पूरा इमामत व खिलाफत नंबर शाया किया, और इस इमामत व खिलाफत नंबर में सभी ने मकाले लिखे, तमाम मकातिब फिक्र के लोगों ने मकाले लिखे, और उसके बाद सब के आखिर में उन्होंने ख़ुद मुहाकमा लिखा, उन्होंने ख़ुद कौल फैसल और मुहाकमा लिखा, और उसमें यही जुमले हैं तकरीबन, अब मुझे आयन अल्फाज तो याद नहीं है, जुमले ये हैं कि इन तमाम मकालात और इन तमाम हकायक के मुतालिए के बाद अंदाज़ा ये होता है कि वाकईन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर किसी को अपने बाद मुअय्यन करते तो वो अली ही को मुअय्यन करते, मगर अफसोस ये है कि हमारे नज़दीक साबित नहीं हो सका कि रसूल ने मुअय्यन किया हो। मैं कहता हूँ आपका यही कह देना आप पर हुज्जत है, आपको अंदाजा तो हो गया ना कि रसूल मुअय्यन करते तो अली को करते। अंदाजा तो हो गया ना कि रसूल मुअय्यन करते तो अली को करते, तो रसूल की पसंद मालूम हो जाने के बाद अपनी पसंद को तरजीह देना ये कौन सा इस्लाम है? इस्लाम है ये, ये ईमान है, ये इश्क रसूल है, ये इश्क रसूल है। हमें मालूम है कि रसूल की पसंद अली है, और कितनी हदीसें हैं कितनी आयतें हैं, बहुत सी हदीसें हैं सही सनद जिन्हें तमाम उलमा इस्लाम तस्लीम करते हैं कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया।
कि मेरे बाद इस उम्मत में अफजल तरीन शख्सियत अली इब्न अबी तालिब की। कहते हैं हाँ इससे फजीलत तो साबित होती है मगर खिलाफत थोड़ी साबित होती है। अब बस मैं एक मिसरा कह के आगे बढ़ जाता हूँ कि इस सादगी पे कौन न मर जाए। एक सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद। एक और सलावात पढ़ दीजिए। बहरहाल ये गुफ्तगू की शान ही यही होती है कि बात चलती कहीं से है और पहुंचती कहीं तक है। और मैं अक्सर कहता हूं कि कुरान की बात जब छिड़ेगी तो वो ख़त्म ही होगी जाके ज़ात अली इब्न अबी तालिब। कहीं से तफसीर शुरू कीजिए। मुहर्रम में ये जुमला मैंने दूसरे अंदाज से कहा था वो भी अपनी जगह दुरुस्त है। मैंने बराबर कहा है कि कुरान मजीद की शान ये कहीं से कोई भी आयत तिलावत करो उसका रिश्ता करबला से जुड़ जाता है। उसके मानी यही है कि कहीं से कोई भी आयत तिलावत कीजिए कुरान मजीद की मगर वो मुहम्मद और आले मुहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम से। बात मरबूत हो जाती है। माँ फरमाइएगा एक तो ये माह मुबारक रमज़ान वो महीना है कि जिसमें हर एतबार से इंसान को खालिस तरीन होने की कोशिश करनी चाहिए। इसलिए मैं गुफ्तगू भी खालिस तरीन कर रहा हूँ बग़ैर किसी तकल्लुफ़ और तआरुफ़ के। और इसलिए लहजे में अगर थोड़ी सी तलखी महसूस हो तो इसे या सदाकत की शीरीनी समझिएगा जिसे आम तौर पर तलखी कहा जाता है। ये मैं वाजे कर चुका हूँ कि सदाकत शीरी होती सच मीठा होता है, कड़वा सिर्फ उसे लगता है जो झूठा होता है। तो अगर लहजे में तलखी महसूस हो तो उसे अंगेज करने की कोशिश कीजिएगा। मैं तो सिर्फ मिसाल अर्ज़ कर रहा था और उस आयत की तरफ तवज्जो दिला रहा था। और मौजू जहन में रखिए कि चाहे वो छोटे से छोटा अमल हो या बड़े से बड़ा ईमान का मसला हो हमें मदद की ज़रूरत है। और हमारे सामने हर मरहले पर आजमाइशें हैं इम्तिहानात हैं और उस सब की कलीद सूरह मुबारक अनकबूत में है। सूरह मुबारक अनकबूत में जो कुछ है उससे मुमासिल हकीकतें सूरह मुबारक बकरा में भी हैं, सूरह मुबारक आले इमरान में भी हैं, सूरह मुबारक रूम और सूरह मुबारक लुकमान में भी हैं। लेकिन इस मकाम पर जो मसाइल नफसियाती अखलाकी जहनी रूहानी जो मसाइल जिनसे रोज़ाना शब रोज़ हम दो चार होते हैं इनमें हमारे लिए कलीद कोई फराहम की गई या नहीं। आजमाइशों में कामयाबी के लिए इम्तिहानों में कामयाबी से गुजर जाने के लिए कोई कलीद हमें दी गई या नहीं। वो कलीद सबसे बड़ी कलीद ये है वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात। तुम मदद हासिल करो सब्र से और सलात से। सूरह मुबारक अनकबूत में इसकी मुमासिल आयत मौजूद है। कहा गया उतलो मा ऊहिया इलैका मिनल किताब व अक़िम अस्सलात इन्नस सलात तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर व लज़िक्रुल्लाह अकबर। ये नमाज पर ताकीद सूरह मुबारक अनकबूत में है। वो नमाज पर ताकीद सूरह मुबारक बकरा में है। वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात तुम मदद हासिल करो दो चीज़ों से सब्र से और सलात से। अब तफासीर में देखिए कि सब्र व सलात से मुराद क्या है। ज़ाहरी तफसीर से लेकर बातिनी तफसीर तक मैंने कहा फासला है। एक तंजील है एक तावील है, एक ज़ाहिर है एक बातिन है। ज़ाहिर में सब्र से मुराद रोज़ा है। ज़ाहिर आयत सब्र यानी अस्सौम अस्सियाम अस्सब्र यानी अस्सियाम। जब और आगे बढ़ेंगे तो मालूम होगा सब्र से मुराद वो सिफत है अखलाकी, वो कुव्वत है नफसियाती नफसी रूही, वो कुव्वत है जो इंसान में पाई जाती है उसे कहते हैं सब्र। सब्र इंसान की एक कुव्वत है, इंसान के नफ्स की एक कुव्वत है, इंसान की रूहानी एक कुव्वत है सब्र। इस कुव्वत से मदद लो।
इस कुव्वत से मदद लेने के मानी क्या हैं, और ख़ुद इस एक कुव्वत के कई रुख हैं। मैं सिर्फ इसी अंदाज से गुफ्तगू हो, वक्त तो ऑलरेडी गुजर चुका है, मगर मैं समझता हूँ कि ये शबें इबादत की शबें हैं, इसलिए चंद जुमले अगर गुजारिश कर रहा हूँ तो आप हजरात इसे इंशाअल्लाह अपने जहनों में महफूज रखें। सब्र की ज़ाहरी एक तफसीर सौम सयाम रोज़ा, सब्र की एक और तफसीर वो कुव्वत वो सिफत जिससे हर इंसान विजदानन वाकिफ़ है लेकिन तफसीलन वाकिफ़ नहीं है, इजमालन वाकिफ़ है, विजदानन इजमालन वाकिफ़ है, तफसील से वाकिफियत नहीं है। यानी क्या, यानी किसी से भी कहिए भैया सब्र करो, वो जानता है सब्र क्या है, लेकिन सब्र के कितने मरातिब हैं, कितने मदारिज हैं, कितने अकसाम हैं, कितने अनवा हैं, कितने रुख हैं, कहाँ तक इंसान सब्र करे तो वो सब्र कहलाएगा, और कहाँ पर ये सब्र अपनी तारीफ खो देगा, किस चीज़ को सब्र कहेंगे, किस चीज़ को बुजदिली। ऐसा ना हो कि बुजदिली का नाम सब्र रख लें। सब्र अलग एक कैफी, सब्र कुव्वत है, बुजदिली कमजोरी। सब्र अखलाकी वस्फ है, बुजदिली अखलाकी कमजोरी। दोनों में तजाद का रिश्ता है, दोनों में तजाद का रिश्ता है। सब्र किस किस तरह किया जाए, गुनाह न करने पर सब्र, यानी दिल चाह रहा है गुनाह करें और दिल को रोकें, यह भी सब्र है। नेक अमल अंजाम देने पर सब्र, यानी हालात नहीं है कि हम नमाज पढ़ें मगर पढ़ रहे हैं, कहीं किसी काम के न करने पे सब्र, कहीं किसी काम के अंजाम देने पे सब्र, तवज्जो है। ये तमाम तफसीलात तफसीर की किताबों में मौजूद हैं, तो ये होंगे इसी से मरातिब कायम होंगे, रोज़े से लेकर और इंसान के तमाम वो अमाल जो हुक्म खुदा के मुताबिक, मर्ज़ी व मशीयत इलाहिया के मुताबिक, रिज़ाए हक़ के मुताबिक इंसान अंजाम दे, जिसे अंजाम देना है अंजाम दे, जिसे अंजाम नहीं देना है अंजाम ना दे, उसके अहकाम पर अमल करने के लिए अपने नफ्स को मुस्तैद रखे और उसको अपने जब्त में रखे, काबू में रखे, ये तमाम चीज़ें सब्र के मराहिल में हैं। लेकिन हर सिफत कहीं ना कहीं जाके एक मुजस्सम और मुकम्मल पैकर हासिल कर लेती है। सिफतें, सिफतों का एक मजहर कमाल भी होता है इस दुनिया में। अल्लाह ने हर सिफत का एक कामिल तरीन मजहर खल्क फरमाया है, तवज्जो है। अगर आप इस कामिल तरीन मजहर सब्र को तलाश करेंगे तो बाज अरबाब मारिफत ने जो तफसीरें लिखी हैं उसको कबूल करना पड़ेगा कि यहाँ दो चीज़ें हैं, ये दोनों अल्लाह के नामों में से नहीं हैं। वस्तईनू बिस्सब्र वस्सलात, तुम अपनी मदद हासिल करो सब्र के जरिए से और सलात के जरिए से, नहीं, अल्लाह के नाम नहीं है, बल्कि किसी वसीले को अल्लाह ने तुम्हारे लिए फराहम किया है कि इनके जरिए से तुम अपनी मदद हासिल करो। तो उरफा का कहना है कि सब्र नाम गिरामी अली इब्न अबी तालिब है, सलात नाम गिरामी मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी सलात नाम मुस्तफा का है, सब्र नाम अली का है, सब्र अली का नाम है, सलात अली का नाम है, और चूंकि ये एक दूसरे से नस्बत रखते हैं नफ्स की, ये उनके नफ्स हैं, वो उनके नफ्स हैं, ये उनकी जान है, ये उनके जान है, इसलिए दूसरे मकाम पे ये इबारत भी है कि सब्र से मुराद मुहम्मद हैं, सलात से मुराद अली हैं। अली का नाम सब्र भी है, अली का नाम सलात भी है, मुहम्मद का नाम सब्र भी है, मुहम्मद का नाम सलात भी है, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। इन तावीलों को कबूल करने के लिए कोई महजूर नहीं है।
ज़ाहरी निज़ाम शरीयत बातिल नहीं होता और मुस्तहकम होता है। तवज्जो है। बाज़ हज़रात कहते हैं कि तावील के पीछे जाने से ज़ाहिर शरीयत का निज़ाम बातिल हो जाता है। नहीं, वो तावील बातिल है जिसकी बिना पे ज़ाहिर शरीयत बातिल हो जाए। वो तावील बातिल है जिसकी बिना पर ज़ाहिर निज़ाम शरीयत बातिल हो जाए, अहकाम इलाही मुअत्तल हो जाए, हराम वाजिब मुस्तहब मकरूह ये निज़ाम मुअत्तल हो जाए, वो बातिल है। तावील, तावील हक वही है कि जिसकी बुनियाद पर यह ज़ाहरी निज़ाम भी मुस्तहकम रहे। इसलिए हकीकत सलात बतौर खास सौम समझ में आया, सब्र समझ में आया। सब्र सिफत भी है और सब्र रोज़ा भी है। रोज़े को सब्र इसीलिए कहा गया है कि यह एक मखसूस इबादत है जो इंसान के नफ्स में कुव्वत सब्र को मुस्तहकम करती है। अब वो ज़ाहरी मिसाल दे दूँ बच्चों को याद रखने के लिए, बड़ों के लिए नहीं, बच्चों के लिए। अगर जिस्म में जो वाइटामिन्स हैं, जो और इंग्रेडिएंट्स हैं, जो मिनरल्स हैं, ये कम हो जाएं तो फिर क्या करते हैं आप? सप्लीमेंट्स देते हैं। ये सप्लीमेंट्स जाके उस एलिमेंट को या उस मिनरल को या उस वाइटामिन को उसके स्टैंडर्ड पर रखते हैं, ठीक है ना। इंसान के अंदर अख्लाकी सिफात पाए जाते हैं, इंसान के नफ्स में, इंसान की रूह में बहुत सी कुव्वतें पाई जाती हैं। इन कुव्वतों को उनके नॉर्मल मेयार पर, मशीयत के मेयार पर बाकी रखने के लिए सब्र, देखो एक बड़ी काम की कुव्वत है तुम्हारे अंदर पाई जाती है। हर काम में कामयाबी के लिए सब्र ज़रूरी है। सब्र में, सब्र को कैसे बाकी रखोगे? रोज़ा रखो। सब्र को किस तरीके से नफ्स में कायम करोगे? ये कुव्वत तुम्हारे अंदर है, अल्लाह ने ये कुव्वत दे के भेजा है। बुनियादी तौर पर रूह में, नफ्स में ये कुव्वत मौजूद है, मगर इस दुनिया में आने के बाद इस दुनिया का निज़ाम क्या है? इस दुनिया का निज़ाम ये है कि चीज़ें मुतलाशी हो जाती हैं। ये मुतलाशी मैं असल मानी में इस्तेमाल कर रहा हूँ। उर्दू में अब मुतलाशी कहते हैं ढूंढने वाले को, तलाश करना। अरबी में मुतलाशी के मानी है बिखर जाना। इस दुनिया में हर चीज़ बिखर रही है ना, बिखर रही है। वो साइंस की थ्योरियों का हवाला हर जगह तो नहीं, वो आपके जहन में खुद आ गई होगी वो बात। बिखर रही है हर चीज़, बिखर रही है हर चीज़। जो कुव्वतें आप लेकर आए हैं वो सब कुव्वतें बिखर रही हैं। इन कुव्वतों को महफूज रखना है। सब्र एक कुव्वत है, इसे महफूज रखना है। ये आपकी मदद करे, आपकी कुव्वत आपकी मदद करेगी। ये कुव्वत अल्लाह ने आप में रखी है आपकी मदद के लिए, मगर इस कुव्वत को महफूज रखने के लिए रोज़ा रखना ज़रूरी है। इसी तरह और बहुत से औसाफ हैं जो आपके नफ्स में मौजूद हैं, उन औसाफ को बाकी रखने के लिए नमाज पढ़ना ज़रूरी है। और ख़ुद इस रोज़े और नमाज को बाकी रखने के लिए, इसको जानदार बनाए रखने के लिए मिसाल ही है, बस बच्चों वाली मिसाल है, कोई बहुत दानिश्वराना बात नहीं है। लेकिन मैं अर्ज़ कर दूं कि ये दवाएं जो आपको मिलती हैं, जो सप्लीमेंट्स मिलते हैं, इनमें हर एक पे लिखा होता है कि बनी कब है और कब एक्सपायर हो जाएगा। तो ये तो मिसाल है। अब एक्सपायर होने के असबाब भी मुख्तलिफ हो सकते हैं, है ना, मुख्तलिफ हो सकते हैं। अब वो बस ये तकरीब जहन के लिए थी बात। ये जितनी चीज़ें हैं, पूरा निज़ाम शरीयत, ये सब सप्लीमेंट्स हैं। कुव्वत इंसानी, रूह इंसानी में मौजूद खुदा दाद अखलाकी सिफतों के लिए, मगर ख़ुद इस निज़ाम के लिए जो चीज़ इस निज़ाम की ज़िंदगी है वो है विलायत मुहम्मद व आले मुहम्मद, वह मवद्दत मुहम्मद व आले मुहम्मद। यही रोज़ा बेअसर हो जाएगा अगर बग़ैर विलायत हो, यही नमाज बेतासीर हो जाएगी अगर बग़ैर विलायत हो। इसलिए एक रब्त है, रिश्ता है मौजूद इस ज़ाहिर से लेकर उस बातिन तक। इसलिए सूरह मुबारक बकरा में भी कहा गया, और सूरह मुबारक आले, सूरह मुबारक आले इमरान में भी,
और सूरह मुबारक अनकबूत में भी, उतलु मा उहिया इलैका मिनल किताब, ये जो किताब तुम्हारे ऊपर नाजिल की है इसकी तिलावत करो, व अक़िमिस सलात, और नमाज कायम करो, इन सलात तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर। ये फायदा बताया गया जिंदगी की किन किन आजमाइशों में, किन किन इम्तिहानों में नमाज मदद कर सकती है। इंसान बहुत सी फोहश बातों में मुबतला हो जाता है और बहुत से मुनकरात में मुबतला हो जाता है। सबसे ज़्यादा जो चीज़ एक इंसान मोमिन को ज़ाया कर देती है वो ये है, फोहश बातें, नागुफ्तनी बातें और मुनकरात। इसमें बहुत सी चीज़ें, इंसान की अखलाकियात ज़ाया हो जाती है, इंसान की शख्सियत पामाल हो जाती है, ज़ाया हो जाती है, और नतीजतन वो ख़ुद एहसास कमतरी में मुबतला हो जाता है और उसका ईमान कमज़ोर हो जाता है। फरमाया गया कि इन्ना सलात तन्हा अनिल फहशा वल मुनकर, ये नमाज इंसान को नागुफ्तनी बातों से और मुनकरात से बचाती है। तजर्बा करके देखिए, और वही कहते हैं कि नमाज पढ़िए नहीं, नमाज कायम कीजिए। मैं यहाँ पर पढ़ने और कायम करने का फ़र्क वाज़े कर दूँ एक मिसाल से। अभी कुछ दिनों पहले यहाँ मौलाना मौदूदी मरहूम के बेटे तशरीफ़ लाए थे, फ़ारूक मौदूदी साहब, उन्होंने अपनी तकरीर में भी ये बात कही। मौलाना मौदूदी ने ख़ुद अपनी सवान उम्री में भी ये बात लिखी है, और तफ़हीमुल क़ुरान जो उनकी अजीम शान तफसीर है उसके सबब तालीफ़ में भी ये बात लिखी है उन्होंने कि हिंदुस्तान में जो राज निज़ाम है वो ऐसा निज़ाम है कि बचपन में क़ुरान पढ़ा दिया जाता है, मगर कैसे पढ़ाया जाता है, बस नाज़िरा सिखा दिया गया क़ुरान। अक्सर लोग जब मुझसे कहते हैं कि मेरा बच्चा अरबी पढ़ रहा है तो मैं खुश होता हूँ, और जब बच्चे से एक जुमला अरबी में बात कीजिए तो मालूम होता है वो जानता ही नहीं। वो समझते हैं अरबी पढ़ रहा है यानी क़ुरान देख कर पढ़ना सीख रहा है, यानी बस वो अलिफ लाम मीम मिला लिया, ज़ालिका मिला के पढ़ लिया, ये समझ गए कि अरबी आ गई। नतीजा ये होता है कि इस तरह क़ुरान पढ़ने से बाज़ हज़रात पढ़ भी लेते हैं, रट भी लेते हैं, क़ुरान पूरा याद होता है। वही आमियाना ज़बान तो अब आजकल मैं इस्तेमाल ही करने लगा हूँ आप हजरात से माजरत के साथ, मुँह ज़बानी याद होता है, मुँह ज़बानी क़ुरान याद होता है, नो के ज़बान हैं आयत याद हैं, एक आयत का भी तर्जमा नहीं मालूम, पैगाम क्या है इसमें नहीं मालूम। तवज्जो है, क़ुरान मजीद की आयतों को आँख बंद करके बग़ैर समझे हुए उनके पैगाम, उनके मुहतवा, उनके मानी मफाहीम मकासद से बिल्कुल चश्म पोशी करके आयत को दोहरा देना ज़बान से, यह पढ़ना, समझ के क़ुरान को पढ़ना है तिलावत, ठीक है। इसी तरह नमाज को आदतन रटी हुई एक चीज़ समझ के पढ़ देना, यह है नमाज पढ़ देना, और नमाज को इरादतन ये सोच कर किसके सामने खड़े हैं, क्या कह रहे हैं, क़याम की हालत है या रुकू की हालत है या सजदे की हालत है, पूरे शऊर से बेदार ज़मीर के साथ, बेदार ज़हन के साथ, बेदार कल्ब के साथ नमाज को अदा करना, वह है नमाज क़ायम करना। और ये मुमकिन नहीं है कि कोई शख्स दो रकात नमाज पढ़े और अपनी हाजत खुदा से हासिल न कर। निसफ शब के बाद बड़ी से बड़ी हाजत हुआ आपकी, दो रकात नमाज पढ़ लें, सिर्फ पढ़ लें। पूरे यकीन से अर्ज कर रहा हूं, ये मैं क्या अर्ज कर रहा हूं, हजरत मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम, कि एक दो बेशुमार इरशादात हैं, बेशुमार हदीसें हैं जिनमें ये बात कही गई कि नमाज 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 किस की तरह चीज़ों को इंसान की मदद करती है मुश्किलात में, अखलाकी मुश्किलात में, नफसियाती मुश्किलात में,
नमाज शब की अपनी तासीर है, नाफिले सुबह की अपनी तासीर है, फरीज़ सुबह की अपनी तासीर है, नाफिले जोहर की अपनी तासीर है, नाफिले आसर की अपनी तासीर है, ख़ुद फरीज़ जोहर की अपनी तासीर है, फरीज़ आसर की अपनी तासीर है, हर नमाज की तासीर अलग है। खसूसियत के साथ नमाज शब वो है कि जो इंसान को नागुफ्तनी बातों से इस तरह रोकती है कि इंसान की निगाहों के सामने कुछ भी हो रहा हो उसकी आंखें खुली होती हैं लेकिन उसके ऊपर कोई असर नहीं होता, जैसे सीसा पिलाई हुई ईमान की दीवार हो। आंखें खुली हुई हैं, सामने कोई रक्स कर रहा है, कोई बरहना है, कोई कुछ है, कोई असर नहीं पड़ता। नफ्स पे कोई असर नहीं पड़ता, नफ्स मुतीअ फरमान इलाही रहता है। ये खुसूसी कुव्वत है जो इंसान को नमाज शब से हासिल होती है। और फिर इसी तरह जो मैंने अर्ज़ किया कि और बहुत सी नमाज शब की अपनी तासीर है, एक रकात जो नमाज वित्र है, नमाज वित्र उसकी अलग एक तासीर है। बहरहाल गुफ्तगू को समेट रहा, वक्त ख़त्म हो गया। सलात की अहमियत भी आपके पेश नज़र है, सब्र की अहमियत भी आपके पेश नज़र है। सब्र और सलात दोनों का ज़ाहिर भी आपके सामने है, दोनों का बातिन भी आपके सामने मैंने ज़िक्र कर दिया। एक शब गुज़र गई लेकिन दामन वक्त में गुंजाइश नहीं थी, मैं ज़िक्र नहीं कर सका। शब बद्र, बद्र का ज़िक्र नहीं कर सका मैं। अगर नमाज को ये देखना हो कि कहाँ कहाँ नमाज क़ुव्वत पहुँचाती है, किन किन आजमाइशों में, किन किन इम्तिहानों में नमाज क़ुव्वत अता करती है, तो आप अंदाज़ा करें कि जंग बद्र कितनी बड़ी जंग थी इस्लाम की, सबसे पहली जंग, कितनी बड़ी जंग थी। दुश्मन तादाद में ज़्यादा, असलहे से लैस, हर तरह से उनकी क़ुव्वत ज़्यादा थी। और जो हज़रात पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तादाद भी मुख्तसर, असलहा भी कुछ नहीं, सवारियां कुछ नहीं, तफसीलात आप हजरात के जहनों में तकरीबन हैं। इस जंग बद्र में ऐसी मुहीब जंग, ऐसी महीब जंग, ऐसी खौफनाक जंग, और पैगंबर सिपह सालार हैं वहाँ पे, खुद मौजूद हैं। पैगंबर ने क्या किया शब भर? सिपाहियों से कहा जाओ सो जाओ, सब सो गए। रिवायतों में सोने की कैफियत तक मजकूर है, ऐसी मीठी और गहरी नींद सोए हैं बहुत से लोग उस शब के, शायद ज़िंदगी भर न सोए होंगे। जो रिवायतें हैं और जो आयत में तज़किरा है, जिस चीज़ का इशारा है, मैं उसका बयान इस वक्त करना नहीं चाहता हूँ, इसलिए कि हर बयान को वाज़ेह करने में वक्त दरकार होगा। मगर एक जुमला कहना चाहता हूँ, पैगंबर की मौजूदगी में मीठी और गहरी नींद सो जाना और है, और पैगंबर की गैर मौजूदगी में उनके बिस्तर पर तलवारों की छाव में मीठी और गहरी नींद सो जाना, ये तन्हा अली का काम है। ये मंजर कहाँ और वो मंजर कहाँ, वहाँ खुद पैगंबर मौजूद है। पैगंबर ने कहा जाओ सो जाओ, रात का वक्त है, सुबह तुम्हें जंग करनी है, सो जाओ रात में। खुद पैगंबर ने क्या किया? शब भर नमाज पढ़ते रहे, अल्लाहु अकबर। बस अब एक जुमला और है, तारीख का जुमला है, मैं दोहरा देता हूँ आपके सामने। पैगंबर ने सब से कहा सो जाओ, या सब खुद से सो गए बग़ैर पैगंबर के कहे हुए? ये तहकीक तलब मसला है। पैगंबर शब भर इबादत करते रहे, ये खबर हमें दी किसने? ये हमें बताया किसने कि पैगंबर शब भर नमाजें पढ़ते रहे? सोने वाला जागने वाले की खबर नहीं दे सकता, सोने वाला जागने वाले की खबर नहीं दे सकता। जब मुस्तफ़ा बेदार थे और महवे मुनाजात थे और नमाज पढ़ रहे थे,
उस वक्त अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम नफ़ से पैगंबर थे, वो भी बेदार थे, वो भी बेदार थे, वो भी महवे में ना जाते, वो भी पैगंबर के अवामिर को बजा ला रहे थे। बहुत सी फजीलतें जो एक शबे बद्र में अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हासिल हुई हैं। बाज़ रिवायतों में है कि इस एक शब में 3,000 फजीलतें अली ने पाई। एक शबे बद्र में 3,000 फजीलतें। ये रिवायत आमा और खासा सब क्या है, अली इब्न अबी तालिब ने एक शब में 3,000 फजीलतें। अब वो तफसील किसी दिन और, आज इस वक्त बस एक गुरेज, वक्त ख़त्म हो चुका, वक्त तमाम हो चुका। शबे बद्र पैगंबर नमाज पढ़ते रहे, अमीरुल मोमिनीन पर नमाज पढ़ते रहे। ज़िंदगी मौलाए कायनात में सबसे ज़्यादा हमारे एतबार से, आम तारीख एतबार, सबसे ज़्यादा मुश्किल जंग सफ़ीन थी। लैलतुल हरीर का ये वाक़िया है, मुअर्रिखीन ने लिखा, मुहद्दिसीन ने लिखा, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सीरत निगारों ने लिखा कि दिन भर जंग होती रही, रात भर जंग होती रही, अली खुद जंग करते रहे, लेकिन जब भी किसी मुनाफिक को कत्ल करते थे तो वहीं सफ़ों के दरमियान खड़े होकर 2 रकात नमाज पढ़ते थे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। बस देखिए, इसीलिए मैं ठहर ठहर के मजलिस पढ़ता हूँ, सोचता रहता हूँ क्या पढ़ूँ, और अपनी सोच की कुव्वत से ये चाहता हूँ कि आप ये समझ जाएं कि मैं क्या सोच रहा हूँ। और अक्सर मैं कामयाब हुआ हूँ। आपने एक जुमला पढ़ लिया या सुन लिया, जंग है, घमसान की जंग हो रही है, तलवार से तलवारें टकरा रही हैं, नैज़ों से नैज़े टकरा रहे हैं, अली खुद जंग फरमा रहे हैं, और जब भी किसी मुनाफिक को कत्ल करते हैं तो वहीं खड़े होकर 2 रकात नमाज सफ़ों के दरमियान अदा करते हैं। अल्लाह अकबर। 2 रकात नमाज अदा करना अली का सफ़ों के दरमियान, जंग हो रही है। और रिवायात में यह है कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक पर न ज़रह थी न बख्तर, न खोद था न मगफर, सिर्फ़ एक हल्का सा जामा, एक हल्का सा कुर्ता पहने भी और जंग फरमा रहे हैं। और इत्मीनान नफ्स की कैफियत यह है कि नमाज़ पढ़ रहे हैं। हज़रत मोहम्मद हनफिया आए और उन्होंने कहा, बाबा बाबा, एक जंग में जंग करने वाले की ये शान नहीं होती, ये कैफियत नहीं होती। आप जो लिबास पहन कर जंग कर रहे हैं, ये जंग का लिबास नहीं है। उस वक्त जनाब अमीरुल मोमिनीन ने वहीं पर कहा, बेटा बेटा, तुम्हारे बाप को कोई परवाह नहीं है कि मौत उस पर आ जाए या वो मौत पे जा गया। बेटा, तुम्हारा बाबा मौत से इतना मानूस है जैसे एक बच्चा, शीरखार बच्चा माँ के पिस्तान से मानूस होता है। अल्लाह, किस जगह, किस कदर लतीफ़ और किस कदर नफीस और किस कदर शीरी कलिमात अदा कर रहे हैं अमीरुल मोमिनीन। गौर फरमाइए। और फिर ये इत्मीनान कल्ब, और सिर्फ इत्मीनान की बात नहीं है, मुरक्के को अपनी आँखों में बसाइए। ये जंग का मुरक्का, सोचिए जंग है, मैदान जंग है, लड़ने वाले लड़ रहे हैं, तलवारों से तलवारें टकरा रही हैं, अली 2 रकात नमाज पढ़ रहे हैं, और इस नमाज के दरमियान किसी की जुरअत नहीं होती कि अली के ऊपर हमला करे। यानी क्या हैबत है ज़ात अली इब्न अबी तालिब की, क्या हैबत है, क्या शान है, क्या कुव्वत है, क्या दबदबा है, क्या रौब है, क्या जलाल है, क्या एजाज है। ऐसे ही मौके पे मैं कहता हूं कि अली ने ऐसी जिंदगी बसर की है जो बज़ाहिर सादा नजर आती है, मगर बबातिन वही जिंदगी मुअज्जज़ा है। ये शान मुअज्जज़ा है। अली के खून के प्यासे सामने खड़े हैं, अली 2 रकात नमाज पढ़ रहे हैं, किसी की हिम्मत नहीं होती है कि अली के ऊपर हमला आवर हो जाए। और हमारे यहां तारीख में लिखी हुई बातों को समझने की कोशिश कीजिए,
तब शख्सियत उभर के सामने आती है। अली कितना बड़ा मुअज्जज़ा था परवरदिगार का इस रूए ज़मीन पर, मुअज्जज़ा शख्सियत अली मुअज्जज़ा है। इतना मुअर्रिखीन लिख के चले गए कि हर एक को जब किसी मुनाफिक को कत्ल करते थे तो वहीं सफ़ों के दरमियान खड़े होकर दो रकात नमाज पढ़ते थे, मुअर्रिख ने लिख दिया। मगर खुदा की कसम हम तक क्या चीज़ आ गई। सिर्फ ये एक मंजर बताता है अली क्या थे और अली के मुकाबले पे आने वाला क्या था। तवज्जो है, बस गुफ्तगू तमाम कर दी मैंने, इससे ज़्यादा फ़ज़ाइल पढ़ने का मौका नहीं। इतना भी जो पढ़ा तो वो सिर्फ इसलिए कि कुछ कम से कम ज़िक्र का सवाब हासिल हो जाए। मैं ये जुमला कहता रहा हूँ मकाम मसाइब में कि मौलाए कायनात ने जो फरमाया था जंग सफीन में, कितना हसीन जुमला है खुदा की कसम, कितना हसीन जुमला है। और मौत की जमालियात के ऊपर अगर कोई शख्स काम करे तो ये जुमला अमीरुल मोमिनीन का कितना हसीन जुमला है कि जिस तरह एक मासूम शीरखार बच्चा अपने माँ के सीने से मानूस होता है, ऐसे मैं मौत से मानूस हूँ। ये जुमला अली ने कह तो दिया, लेकिन अली जिस उम्र में थे उस वक्त ये जुमला कह सकते थे अली, सबूत कैसे फराहम करते हैं। आज मुझे मसाइब मौला के पढ़ने हैं मगर मैं मजबूर हूँ इस जुमले की वजाहत के लिए कि दादा के इस जुमले के मानी पोते ने समझाए। मैदान करबला में जिस तरह अली असगर ने होमक के अपने गले पे तीर को रोका है और उसके बाद मुस्कुराए हैं, गोया जनाब अली असगर फरमा रहे थे कि देखो मेरे दादा अली मुर्तजा ने सही फरमाया था, हम मौत से इस तरह मानूस होते हैं जैसे शीरखार बच्चा माँ के सीने से मानूस होता है। अजरकुम अल्लाह। बस आज भी वो शब है कि अहले बैत के घरों में कोहराम बरपा है और आशिकान अहले बैत के घरों में भी कोहराम बरपा है। जो जहाँ है वो सोगवार है। अगर किसी के दिल में ज़रा सा भी मोहब्बत अली इब्न अबी तालिब है तो वह आज इरादतन मुस्कुरा नहीं सकता और वह आज अपने आँखों को अश्क अफशानी से रोक नहीं सकता। कल मैंने तमाम हालात नहीं गुजारिश किए, तमाम बातें जो तारीख़ में लिखी हैं गुजारिश नहीं कर सका, जो कवायफ लिखे हुए हैं अली इब्न अबी तालिब उस शब कैसी शब गुजारी है और क्या कैफियत हुई है अहले हरम की जब अली इब्न अबी तालिब मुसल्ले पे बैठे बैठे एक मर्तबा जैसे गुनूदगी तारी हुई और उसके बाद सर को उठा के फरमाया इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। बेटी जनाब उम्मे कुलसुम आ गई, घर में जो लोग थे सब आ गए कि बाबा इस वक्त ये कलमे इस्तिरजा ज़बान पे अदा करने के क्या मानी है। मंज़र को मंज़र से मिला लीजिए, ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे इमाम हुसैन करबला के रास्ते में थे और अपने घोड़े पे तशरीफ़ फरमा थे और उसी पर आप पे गुनूदगी तारी हुई, सर उठाया, उसके बाद कहा इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। बराबर में जवान बेटा था अली अकबर, फौरन का बाबा इस वक्त कलिमा इस्तिरजा का क्या महल है, इस वक्त क्यों फरमा रहे हैं इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। जो जवाब जनाब इमाम हुसैन ने दिया था उससे मुशाबे जवाब यहाँ है। दोनों ने अपना ख्वाब बयान किया है, ये आम ताबीर है जो मैंने ख्वाब कह दिया वरना उसकी हकीकत ही कुछ और है, वो मुकाशफा है। जनाब अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया बेटी अभी मैंने देखा था रसूलुल्लाह तशरीफ़ लाए हैं और वो कह रहे हैं या अली मैं तुम्हारा मुश्ताक, या अली बहुत करीब बहुत अन करीब तुम हमसे मिलने वाले हो। और उसके बाद सहन खाना में तशरीफ़ लाए, आसमान की तरफ देखा और कहा खुदा की कसम मेरे हबीब ने इसी रात का वादा किया था। क्या नज़र थी अली की, तवज्जो है। खुदा की कसम आप अंदाज़ा कीजिए किसी का चेहरा देख के कहना कि हाँ इस शख्स को मैं पहचानता हूँ, ये कौन सी नज़र है। और आसमान को देखकर रात की तारीकी को देखकर कहना कि खुदा की कसम इसी रात का हमसे वादा किया गया था,
इस कलमे की तफसीर में अभी कर नहीं सकता हूँ, अभी नहीं कर सकता। सोचते रहे, जो अरबाब फिक्र हैं, जिनकी हिम्मतें बुलंद हैं, हिम्मतें फिक्र जवान हैं, वो सोचेंगे अली ने क्या कहा है। खुदा की कसम मेरे हबीब ने इसी रात का वादा किया था। उसके बाद इमाम मस्जिद तशरीफ ले गए, इमाम के फ़र्क अकदस पे शमशीर लगी दुश्मन की, और वो भी मामूली ज़र्ब नहीं थी, मामूली ज़र्ब नहीं थी। जिब्राइल ने आवाज़ बुलंद की, क़द क़त्ला अली इब्न अबी तालिब, क़द क़त्ला इब्न अम्मिल मुस्तफ़ा। जिब्राइल की आवाज़ बुलंद हुई, कोहराम बरपा हुआ, कुछ देर तक सब मस्जिद ही में जमा रहे, और जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने नमाज़ पढ़ाई। कल मैं गुजारिश कर चुका हूँ, उसके बाद उसी मुसल्ले में जनाब अमीरुल मोमिनीन को लेकर बैतुश्शरफ़ की तरफ रवाना हुए हैं। अब ये एक जुलूस है जो जा रहा है मस्जिद से घर की तरफ, मैं कहूँ मस्जिद से इमाम बारगाह की तरफ, एक जुलूस है जो जा रहा है। कौन जा रहा है, कौन किसे ले जाया जा रहा है, किस कैफियत में ले जाया जा रहा है? ये अली हैं जिनका फ़र्क मुबारक शगाफ्ता है, और इतना खून जिस्म से निकल चुका है कि जिस्म जर्द हो चुका है। वो जहर जो तलवार को जिस जहर में बुझाया गया था, उस जहर का असर इतना फैल गया है जिस्म मुबारक पर कि जिस्म जर्द हो चुका है। लेकिन मस्जिद से घर का फासला चंद कदम का फासला है, ज़्यादा नहीं है, मगर अरबाब मकातिल मुसलसल ये बातें कहते आए हैं, आपके गोशे मुबारक में पड़ी हुई हैं ये बातें। अली इब्न अबी तालिब ने उस कैफियत में भी एक मरतबा कहा, बेटा हसन, ये जो साथ में असहाब आ रहे हैं, इनसे कह दो इस वक्त वापस चले जाएं, इस वक्त वापस चले जाएं, कल सुबह आ जाएंगे। जब असहाब ने इसरार किया, चंद सहाबी फिर भी साथ साथ चले, इमाम ने फिर उनसे ख़ुद फरमाया, क्या हमने नहीं कहा कि चले जाओ, क्या हमने नहीं कहा कि चले जाओ? जनाब इमाम हसन ने या किसी और ने फरमाया, बाबा बाबा, ये आपके मुहिब हैं, आपके आशिक हैं, इस कैफियत में आपको छोड़ना नहीं चाहते। इमाम ने फरमाया, हाँ मगर गौर करो कि घर से ज़ैनब व उम्मे कुलसूम के रोने की आवाज़ें। ज़ैनब व उम्मे कुलसूम के रोने की आवाज़ें आ रही हैं। ये अली इब्न अबी तालिब को गवारा नहीं है कि ज़ैनब उम्मे कुलसूम के रोने की आवाज़ें नामहरम कानों तक पहुंच जाएं, मगर यही अली हैं जो अभी चंद लम्हों के बाद घर पहुंचने के बाद वसीयत फरमाएंगे, और वसीयत में कहेंगे कि बेटी ज़ैनब, एक वक्त वो भी आएगा कि जब तुम्हारे बाजुओं में रसन बंधेगी, और इसी कूफे में जहां तुम एक शहजादी की हैसियत से ज़िंदगी बसर कर रही हो, असीर बना के लाई जाओगी। बेटी सब्र करना, यही अमीरुल मोमिनीन हैं, यही अमीरुल मोमिनीन हैं जिन्होंने ये वसीयतें फरमाई हैं। बैतुश्शरफ़ पहुँचे हैं, बैतुश्शरफ़ पहुँचे हैं, तफासील आपके पेश नज़र हैं, तफासील आपके पेश नज़र हैं। जब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम पहुँचे हैं, और उसके बाद तफसील से वसीयत करने का मौका मिला है मौला को, तो एक मरतबा तमाम घर के छोटे बड़ों को बुलाकर इमाम हसन अलैहिस्सलाम के हक़ में वसीयत फरमाई, और जितने अफराद ऐसे थे जिनकी किफ़ालत वाजिब थी, लाजिम थी, उन सब के हाथ हसन के हाथ में दिए। लेकिन एक बच्चा ऐसा था जो अपनी माँ के पास खड़ा हुआ था, और वो बच्चा अली का बड़ा चहीता था, वो अली का चहीता बेटा था, वो मुंतज़िर था, जब बाबा मुझे बुलाएंगे तब जाऊंगा, जब बाबा मेरा हाथ हसन के हाथ में देंगे तब मैं जाऊंगा। सबका हाथ दे चुके, वो बच्चा अपनी जगह खड़ा रहा, वो बच्चा अपनी जगह खड़ा रहा। उसके बाद जब ये सिलसिला ख़त्म हुआ, तो एक मरतबा उस बच्चे की माँ ने, जनाब उम्मुल बनीन ने एक मरतबा कहा कि आका, क्या मेरे बच्चे से कुछ कसूर हो गया है? अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू उमड़ आए, कहा नहीं नहीं, तुम्हारे बेटे से कोई कसूर नहीं हुआ है, मगर इसे हमने हुसैन के लिए ज़खीरा कर रखा है। इमाम हुसैन को बुलाया, और जनाब अब्बास का हाथ लेकर हुसैन के हाथ में दे दिया, कहा हुसैन, ये अब्बास तुम्हारे सुपुर्द हैं, ये अब्बास तुम्हारे सुपुर्द हैं। उसके बाद जनाब अब्बास से वसीयतें फरमाई हैं, जनाब अब्बास से जो वसीयतें फरमाईं,
जनाब ज़ैनब से जो वसीयतें फरमाईं, इन वसीयतों का हमें इल्म उस वक्त नहीं हुआ, इसका इल्म तो हमें उस वक्त हुआ जब मैदान करबला में अब्बास खैमे से निकल रहे थे। जब अब्बास खैमे से निकल रहे थे उस वक्त जब जनाब ज़ैनब ने कहा भैया अब्बास मैंने सुना था बाबा ने कहा था तुम्हारे हाथों में रसन बांधी जाएगी, मगर सोचा करती थी जिसके पास अब्बास जैसा भाई हो उसके बाजुओं में रसन कैसे बंध सकती है। भैया जाओ खुदा हाफिज, अब यकीन आ गया कि मेरे बाजुओं में रसन बांधी। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन बिक़ज़ाइही व तस्लीमा। या हुसैन, या हुसैन।